एक बार एक हरे पीले तोते ने देखा कि गांव के बाहर की जमीन पूरी तरह बंजर हो चुकी है। चारों तरफ सूखा, पेड़ पौधे कुछ भी नहीं। तोते के मन में आया, अगर मैं यहाँ एक बीज लगा दूं, शायद जमीन फिर से जी उठे। एक दिन उसे रास्ते में एक पका हुआ आम मिला। उसने सावधानी से उसका बीज उठाया और उड़कर बंजर जमीन पर पहुंचा। छोटी चोंच से मिट्टी खोदी, बीज रखा और ऊपर से मिट्टी ढक दी। हर दिन तोता पास वाली नदी से थोड़ा सा पानी अपनी चोंच में भरकर लाता और बीज पर डालता। कुछ दिनों बाद मिट्टी से एक नन्हा पौधा उगाया। तोता खुशी से पंख फड़फड़ाने लगा। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर सुंदर आम का पेड़ बन गया। छांव, फल और हरियाली से वह बंजर जमीन फिर जीवंत हो गई। गांव वाले बोले, इस तोते ने तो चमत्कार कर दिया।